A very good morning to all of you. Today we are start our chapter 2. अभी तक हम लोग के से कर्व पढ़ रहे थे, CH से च पढ़ रहे थे, जो कि हमने गया तक कंप्लीट कर लिया है. अब हम हमारा बुक स्टार्ट करेंगे. So this is the book and the first chapter we have already done actually, that is revision of the alphabet. तो अल्फ़ाबेट का रिवीजन करना है, तो ये हमने क्या किया, अपनी कॉपी में ऑलरेडी कर लिया है. तो ये हमारा चैप्टर 1 कंप्लीटेड है और चैप्टर 2 हमें स्टार्ट करना है, दैट इज साउंड ऑफ द वॉवेल ए. मतलब सबसे पहला हमारा वॉवेल कौन सा होता है, तो ए होता है. तो हम सबसे पहले क्या पढ़ेंगे, ए. तो चलिए सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं. ओपन योर पेज नंबर 5 एंड लेट्स स्टार्ट द चैप्टर. देखिए यहाँ आपका दिया हुआ है RAT रैट. देखिए यहाँ ए को जो है हाईलाइट किया हुआ है विद द पिंक कलर. क्यों है हाईलाइट किया हुआ है ये ए, क्योंकि दिस इज द वॉवेल. देन यहाँ देखिए TAP टैप, ए को फिर से हाईलाइट किया हुआ है बिकॉज दिस इज वॉवेल. एंड CAP कैप, CAKE के, तो यहाँ ए वॉवेल है. TRAIN ट्रेन, तो यहाँ ए वॉवेल है. फिर यहाँ RAIN रेन, ए वॉवेल है. यहाँ हम सिर्फ ए वॉवेल को हाईलाइट करेंगे, आई को मत हाईलाइट कर दीजिएगा. क्यों? क्योंकि हम सिर्फ वॉवेल ए के बारे में पढ़ रहे हैं. हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, साउंड ऑफ द वॉवेल ए. सिर्फ ए के बारे में पढ़ रहे हैं, तो हम सिर्फ ए को हाईलाइट करेंगे. जब हम आई के बारे में पढ़ेंगे तब हम आई को हाईलाइट करेंगे. ओके, चलिए यहाँ हम लोग, ये आप अपनी बुक में पेज नंबर 5 जो है ये आप अपने पढ़ लीजिएगा खुद से या अपने पेरेंट के हेल्प से. DAY डे, WAY वे, SAY से, LAY ले, GAY गे, TRAY ट्रे, PRAY प्रे, BRAY ब्रे, STRAY स्ट्रे, SPRAY स्प्रे. Then after SAKE sake, MAKE make, LAKE lake, TAKE take, WAKE wake. Then after TALE tell, SALE sell, MALE mel, GALE gel, HALE hell, GATE get, DATE get, date, SLATE slate, PLATE plate, LATE late, CARD card, HARD hard, WARD ward, HARM hard and FARM farm. इतना हमारा वर्ड्स था. अब देखिए हम नेक्स्ट पेज में आते हैं. पेज नंबर 6 में ये क्या है, ये भी आपको रीड एंड लर्न करना है. अ केक, अ स्नेक, अ पार्क, अ प्लेट, अ ट्रे. ये आप बस रीड कर लीजिएगा. हम यहाँ देखते हैं कंप्लीट द फॉलोइंग वर्ड्स. इस वर्ड को कंप्लीट करना है हमें. तो हम यहाँ क्या क्या पढ़ेंगे, देखिए यहाँ पेज नंबर 6 में SO, यहाँ क्या पढ़ेंगे, ये क्या है, साबुन है, SOAP सोप. यहाँ क्या पढ़ेंगे, गोट है ये, तो GOAT गोट. ये क्या है, दिस इज कार, तो यहाँ CAR कार. ये क्या है, बैट, BAT बैट. स्टार, STAR स्टार. और ये क्या है, सिक, SHAK. आपको सारे वर्ड्स में क्या करना है, ए फिल कर लेना है. आज के लिए इतना ही. नेक्स्ट डे हम चैप्टर 2 जो है वो कॉपी में स्टार्ट करने जाएंगे. तो आप लोग अपनी कॉपी अच्छे से तब तक कंप्लीट कर लीजिएगा. फिर हम चैप्टर 2 को कॉपी में लिखने जाएंगे. ओके, आज के लिए इतना ही. थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे.